ये लड़का हर दिन सड़क पर इतने रियलिस्टिक तरीके से पेंटिंग को बनाता है जिसे देखकर तो सारे लोग हैरान रह जाते हैं। लेकिन आज तो इसने अपनी छोटी बहन को ही डरा दिया, क्योंकि आज इसकी छोटी बहन कहीं घूमने गई है और इसी वजह से ये लड़का अपनी बहन को डराने के लिए कुछ जले हुए कोयले के टुकड़े, कुछ कलश को लेकर जल्दी जल्दी से इस रोड के दोनों साइडों में दो कर्व जैसे छोटे छोटे दीवारों को छप के तैयार कर देता है। और इसे देखने में ऐसा लग रहा है कि इस रोड में तो सच में दो दीवारें हैं। जिसके बाद ये लड़का अपनी बहन के आने से पहले बगल वाले झाड़ियों में जाकर छुप जाता है और थोड़ी ही देर में उसकी बहन अपनी स्कूटी से आने लगती है। लेकिन आगे इसके बहन के साथ जो हुआ उसे देखने से पहले तो दोस्तों अपने प्यारे हाथों से वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट में अपना प्यारा नाम जरूर लिखें। दोस्तों जैसे ही इसकी बहन इस पेंटिंग को देखती है तो वो बिना कुछ देखे ही पार हो जाती है।